नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त परेश चौहान बापू। ऑनलाइन जनता एग्रो यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। तो किसान भाइयों, लोमसी स्ट्रॉन्ग और इको पावर का और एक धमाकेदार रिजल्ट मिला है मूंगफली के खेत में। और हमारी ये इको पावर की प्रोडक्ट है वो धूम मचा रही है ज़बरदस्त। ये विराट का भी बाप है दोस्तों, विराट से भी सस्ता और विराट से भी बहुत बढ़िया रिजल्ट है इको पावर। तो ज़बरदस्त रिजल्ट मिला है। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आप नए हैं किसान भाई, हमारे यूट्यूब चैनल में सब्सक्राइब करना ना भूले। सब्सक्राइब करेंगे तो डायरेक्ट आपको ऐसी नई नई जानकारी की वीडियो आपको डायरेक्ट मिलती रहेंगी। तो सब्सक्राइब करना ना भूले, वीडियो को लाइक करना ना भूले और दूसरे किसान भाइयों को शेयर करना ना भूले। तो ये खेत है गेला भाई सुरानी, जिनका गांव है भावनगर गुजरात, जिन्होंने ऑनलाइन मंगाया था लोमसी और इको पावर और उनको ज़बरदस्त रिजल्ट मिला है मूंगफली के खेत में, शानदार रिजल्ट। तो दोस्तों आप भी लोमसी स्ट्रॉन्ग और इको पावर यूज़ कीजिए, ज़बरदस्त रिजल्ट है इको पावर का और लोमसी स्ट्रॉन्ग का। तो हर एक फसल में आप यूज़ कीजिए, ज़बरदस्त फ्लावरिंग, फ्रूटिंग, ग्रीनरी और मूंगफली भी बहुत बढ़िया आई है। सेटअप भी बढ़िया हुआ है, फ्रूट सेटिंग भी बहुत बढ़िया हुआ है, गजब का रिजल्ट है। ग्रीनरी भी बहुत बढ़िया है, इतनी तेज़ बारिश में भी ज़बरदस्त रिजल्ट दिया है इको पावर ने और लोमसी स्ट्रॉन्ग ने। तो मंगवाने के लिए संपर्क करें ऑनलाइन जनता एग्रो का, अंदर नंबर भी दिया है ऑनलाइन जनता एग्रो का। और डुप्लीकेट से सावधान, लोमसी डुप्लीकेट मिल रही है मार्केट में, तो ऑनलाइन जनता एग्रो को ट्रस्ट करके मंगा सकते हैं, क्योंकि मार्केट में कहीं आपके साथ फ्रॉड भी हो जाता है। सो दोस्तों लोमसी डुप्लीकेट भी हो रही है। तो इको पावर और लोमसी मंगवाने के लिए संपर्क करें ऑनलाइन जनता एग्रो का, व्हाट्सएप नंबर दिया है, कॉल करें, संपर्क करें और ऐसा ही रिजल्ट पाइए दोस्तों। इको पावर का बता दूं मैं, ग्रोथ प्रमोटर प्रोडक्ट है, ज़बरदस्त फ्लावरिंग फ्रूटिंग बढ़ाता है, सोने पे सुहागा लाएगा। एक बार अवश्य यूज़ कीजिए हमारा इको पावर प्रोडक्ट, आप विराट को भी भूल जाओगे। बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट है इको पावर का, आप यूज़ कीजिए, इस्तेमाल कीजिए। मंगाने के लिए कॉल करें, संपर्क करें ऑनलाइन जनता।